अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपके लिए एक और बड़ी ही मज़ेदार रेसिपी लेके आए हैं। आज मैं बनाऊंगा चिकन चीज़ पराठा। और चिकन चीज़ पराठा मैं दो किस्म का बनाऊंगा। एक मैं थोड़ा सा स्पाइसी बनाऊंगा अपने लिए, वो चाय के साथ बड़ा मज़ा आएगा, कुरकुरा सा पराठा बनाएंगे। और एक मैं बनाऊंगा सादा सी, आप बच्चों के लिए भी वो बना सकते हैं, उसमें ज़्यादा स्पाइसेस नहीं मैं यूज़ करूँगा। तो आइए देखते हैं इसकी तैयारी कैसे करते हैं, उसके लिए क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है। पहले सबसे मैं आटा गूंद लेता हूँ। ये मैंने आटा तकरीबन 3 कप आटा ले लिया और इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर लेते हैं। ये मैंने तकरीबन 1/4 टीस्पून इसमें नमक ऐड कर लिया। इसको रख देते हैं परे और इसमें थोड़ा सा इसको ऐसे पहले नमक मिक्स कर लेते हैं। ये देखें, और अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको गूंद लेते हैं। थोड़ा थोड़ा इसमें ऐड करें पानी जितनी ज़रूरत है। और पानी ऐड कर लेता हूँ इसमें। इसको थोड़ा सा गूंद लेते हैं। ये देखें, ये इस तरह का ये आटा देखें, ये बेहतरीन गूंद गया। ये अब मैं इसको निकाल लेता हूँ और इसको तकरीबन कम से कम 2 घंटे के लिए रख देंगे। ये राइट अवे नहीं इस्तेमाल करना, क्योंकि अगर आप राइट अवे ताज़ा आटा गूंद के पराठा बनाने की कोशिश करेंगे तो एक तो पराठा फट जाएगा और अच्छा भी नहीं बनेगा। तो इसलिए जब भी आटा गूंदें तो उसको कम से कम भी 2 घंटे के लिए रख दें। अब ये देखें, ये मैंने चिकन जो है ये श्रेड करके ये रख लिया। ये पहले मैंने बॉयल कर लिया था, तो उसके बाद ये श्रेड कर लिया। इसमें मैं थोड़े सा ये सुरख मिर्च ऐड कर लूँगा। ये हस्बे जायका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऐड कर लिया। अब ये सुरख मिर्च के बाद हल्का सा नमक इसमें ऐड कर लूँगा। ये भी रख देते हैं और थोड़ी सी ये काली मिर्च भी ऐड कर लेते हैं, हल्की सी। और इसमें ये जो कुटी हुई लाल मिर्च ये थोड़ी सी शामिल कर लेते हैं। और ये ग्रीन, बस ये इसको मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह। फ्लेवर अच्छा आ जाता है। हाँ, ये ज़बरदस्त फ्लेवर आ जाएगा। ये मैं थोड़ा सा कम स्पाइसी बना रहा हूँ। नेक्स्ट वाला जो है वो ज़रा उसमें और चीज़ें भी और लवाज़मात ऐड करेंगे। ये देखिए, अब ये देखें, ये आटा मैंने तकरीबन 2 घंटे के लिए रख दिया था। ये हो गया है रेडी। तो अब पेड़े बना लेते हैं। और इतने ही बना लेते हैं।
ये देखें, ये पेड़े अब मैंने बना लिए हैं। अब इसको थोड़ा सा बेल लेते हैं। ये देखें, ये मैंने इतना बेल लिया है। अब इसके अंदर जो है, ये पहले थोड़ी सी मैं चीज़ जो है ये डाल लेता हूँ नीचे। इसके ऊपर नीचे दोनों तरफ लगेगी। हाँ, दोनों तरफ चीज़ लगानी। असल में ये है ही चिकन चीज़ पराठा, तो थोड़ी सी ये नीचे और थोड़ी सी ऊपर लगाएंगे। ये देखिए, ये बस इतनी सी ये नीचे लगा दी और इसके बाद ये चिकन ऐड कर लेते हैं। ये देखिए, ये बहुत ज़्यादा जो है, ये इसका जो है ये ना डालिएगा ये चिकन, और ये इससे ये पराठा फट जाएगा। बहुत ही ज़्यादा ना डालें, उतना डालें मुनासिब सा, ताकि जिससे पराठा फटे ना। मैं तो बहुत ज़्यादा एजेस पे नहीं जा रहा। ये देखिए, मैं ऊपर भी थोड़ी सी ये चीज़ ऐड कर लेता हूँ। ये जो चीज़ लवर हैं, ये उनके लिए ट्रीट है, ये ज़बरदस्त किस्म की। ये देखिए, और दूसरी एक और बात याद रखें, इसको हल्की आंच पे पकाएं, लाइक मीडियम आंच पे पकाएं, ताकि ये चीज़ अच्छी तरह से अंदर से मेल्ट हो जाए। ये देखिए, ये इतनी चीज़ मैंने डाल ली है। अब इस पर दूसरा पार्ट इसका लगा लेते हैं। इसको ऐसे इसके ऊपर खींच के और इसके ये एजेस बंद करने हैं। ये अच्छी तरह से इसको बंद कर लेते हैं। इस पे ऑयल डाल लेते हैं। ये आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हैं। आप देसी घी, बटर कुछ भी ऐड कर सकते हैं, जो भी चाहें। ये सिर्फ आटे से ही सिर्फ बना सकते हैं कि मैदा ये मैदे से भी बना सकते हैं, ये मैदे का भी पराठा बना सकते हैं,
लेकिन जो है ये मैं ज़्यादा प्रेफर करता हूँ कि आटे से ये पेट के लिए ज़्यादा अच्छा रहता है। आटा आप रेगुलर अगर इस्तेमाल करें, मैदे का भी बना सकते हैं, लेकिन बाज़ के लिए वो मैदा जो आपको पता है कि वो स्टमक फ्रेंडली नहीं होता, तो इसलिए ज़्यादा आप कहें कि मैं यही प्रेफर करूँगा। ये देखें, ऐसे ऐसे पकड़ें और ऐसे, ये देखें, ज़रा शक्ल देखें। हाँ हाँ हाँ, कितना खूबसूरत पराठा, मज़ेदार भी। टेस्ट भी उतना ही ज़बरदस्त। ये आहिस्ता हल्की आंच पे इसलिए पका रहा हूँ ताकि अंदर से चीज़ मेल्ट हो जाए। मुझे पता है ये आपको देखते ही मुंह में पानी आ रहा होगा। ये इस वक्त यहाँ पे सुबह सुबह नाश्ते का टाइम है। रेडी है, ये प्लेट में उतार लेते हैं। ये देखें, ये देखें, ये दूसरे पराठे की भी तैयारी कर लें। ये मैं थोड़ा सा स्पाइसी बनाऊंगा। ये मेरी बेगम जो है ये ज़रा स्पाइसी खाती है, तो ये उसके लिए बन रहा है। ये आपको पता है, खिदमत भी करनी पड़ती है। ये देखें, ये इसको थोड़ा सा बेल लिया। ये नहीं, दूसरा पराठा भी ये देखें, ये रेडी कर लिया। अब इसमें भी ये चीज़ें ऐड कर लेते हैं। पहले थोड़ी सी चीज़ में ऐड कर लेता हूँ इसमें। ये देखें, ये मैं श्रेडेड चीज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये ऑलरेडी पैकेट इसका ऐसे ही आता है, ये श्रेडी चीज़ ऐसी आती है, तो ये वाला यूज़ कर रहा हूँ। और इसमें मैं ये देखें, चिकन के अलावा मैं थोड़ी सी और स्पाइसेस ये इस्तेमाल कर रहा हूँ। ये ग्रीन चिली और ये बेल पेपर है, ये जो शिमला मिर्च जिसको कहते हैं, ये भी इस्तेमाल करूँगा थोड़ी सी मैं। ये देखें, ये बेगम के लिए ख़ास बन रहा है ये ये भी बेल पेपर है, ये सुर्ख कलर की है। ये सिर्फ कलर ऐड करने के लिए, इनका फ्लेवर सेम ही है। और इसमें थोड़ी सी ये मिर्च भी शामिल कर लेता हूँ। अब इसके अलावा इसमें ये जो चिकन था ये भी शामिल कर लेते हैं। ऑलिव भी लगाइएगा मेरे लिए। ओहो, ऑलिव, अच्छा ये लो, ऑलिव भी लगा देते हैं। ये कुछ ऑलिव भी डाल देते हैं जी इसमें। ठीक है, काफ़ी है इसमें। सारे चिकन डालने हैं ज़्यादा चिकन डालने से फट ना जाए। ये बाकी जितना चिकन था मैंने इसमें डाल दिया। अब इसको कर लेते हैं बंद। चीज़ भी लगानी ऊपर। चीज़ थोड़ी सी इससे हाथ से ही मैं फैला लेता हूँ। ये देखें, इससे ज़्यादा आसानी रहती है, चम्मच से ज़रा मुश्किल होती है। मैंने ये हाथ से ये चीज़ देखें, इसका नाम आप कोई भी इसको दे सकते हैं। ये चिकन चीज़ पराठा कह लें इसको चिकन पिज़्ज़ा पराठा कह लें, कुछ भी कह लें, आपका जो दिल करता है। ये देखें जी, ये इसने पर्दा कर लिया। ये देखें, किनारे इसके कर दिए बंद।
करते हैं। ये देखिए लेते हैं हम दूसरी तरफ। ये अब इस पे शामिल कर देते हैं ऑयल। ये देखें जी पराठा बिल्कुल ये दूसरा भी रेडी है। ये इसको प्लेट में उतार लेते हैं। ये देखें चूल्हा कर देते हैं बंद। ये देखें ज़बरदस्त क्रिस्पी पराठा जो है ये रेडी है। एक स्पाइसी है और एक ये। और अब मैं इसको जो है चाय के साथ आएंगे इसको। ये देखें जी ये पराठा कितना मज़ेदार और क्रिस्पी पराठा। ये देखें आवाज़ कैसी ज़बरदस्त आ रही है। और इसको ये देखें ये काट लेते हैं। ये और इधर से ये देखें ये मैं आपको दिखाता हूँ ये पराठा। ये देखें ये अंदर से चीज़ देखें। ये ओह बहुत ही गर्म है। ओह हो ज़बरदस्त ज़बरदस्त। इसको ये प्रेस कर लेते हैं ऐसे। और ये दूसरा जो पराठा है इसको भी काट लेते हैं। ये देखें ये बेहतरीन किस्म का जो है ये पराठे रेडी हैं। ये देखें ये न्यूयॉर्क कैब है। और उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप कोक के साथ चाय सर्व करें या चाय के साथ, ये आपकी मर्ज़ी है। ये देखें ये पराठे कितने बेहतरीन और कुरकुरे बने हैं। और अब मैं इसको एंजॉय करूँगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी रेसिपी भी पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिए। और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिए ताकि आपको मेरी तमाम वीडियोस पहुंचती रहें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।